Long life, now we feeling it again. Better hold tight, we on this ride that never ends. Going all night, can you feel this energy? This is where we're meant to be. वालेकुम गाइस, वेलकम करता हूँ आपको आज से एक ब्लॉग चैनल पर और उम्मीद रखता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। जैसे कि गाइस आज का हमारा टॉपिक है और आज हम जा रहे हैं साथ जो है कि साथ को बाइक सर्विस करानी है। जो उसकी बाइक है YTR, तो उसकी जो है कि बहुत ही बुरी हालत हो गई है। मेरी वाली गाड़ी की भी बुरी हालत हो गई है। वो बनने गई है, उसका थोड़ा सा काम था, वो बनने गई है। और अभी जो है कि इसकी रही है के साथ की बाइक की हालत आप देख सकते हैं कितनी बुरी हो गई है। और अभी जो है कि साथ निकाल रहे गाड़ी को। क्या कर रहे हो? नाच रहे हो? गुनाह है? हाँ, निकालो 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 निकालो, शाबाश शाबाश। जो है कि ये आप हालत देख सकते हैं गाड़ी की, बहुत ही बुरी हो चुकी है। हर तरह से हर जगह से बुरी हो चुकी है और साथ की भी हालत बुरी हो चुकी है। हालत क्यों बुरी है? जब नहा के आया क्या करके आए हो? नहा के आए हो? हाँ, जल्दी बैठो, चलो नहाते हो क्या? बैठो ना। ये अभी ब्लू है, बाद में ये पर्पल हो जाएगी। अभी जो है कि जा रहे हैं सर्विस वाले के पास, जाएंगे उसके पास पहुंचकर आपको दिखाएंगे कैसे सर्विस होती है हमारी गाड़ी, और बिफोर और आफ्टर आपको दिखाएंगे कैसी हो जाती है गाड़ी। और जो ये कैमरा हिल रहा है इस वजह से कि गाड़ी पर आप सुनते हैं। तो अभी पहुंचने ही वाले हैं हम, ज़्यादा दूर नहीं है, हमारे करीब ही है। सर्विस वाला से सर्विस कराएंगे। आज का दोस्त तो पता नहीं क्या। नहीं, मेरा दोस्त नहीं है। जानते ही दुकान वाला है, नहीं जानता तो हूँ। मोहल्लेदार है, जाहिर सी बात है, जानता नहीं होगा। मोहल्लेदार है साथ का, तुम्हारा भी साथ से कराता रहता है, गाड़ी सर्विस कराता रहता है। तो इसलिए अभी फिर से जा रहे हैं और पहुँच भी गए, ज़्यादा दूर है नहीं। ये तो आपको दिखाते हैं। अभी जो है कि साथ देख सकते हैं आप, पहुँच चुके हैं और यहाँ पर होगी सर्विस। धूप है, गर्मी हो रही है? गर्मी नहीं हो रही, आँखें नहीं खुल रही। आँखें निकल रही हैं? नहीं खुल रही है। बाइक की सर्विस करना। सर्विस करानी है गाड़ी। अभी जो है कि गाड़ी चली गई है सर्विस होने। भाई रो रहे हो क्या? नहीं रोऊंगा, क्यों? खुश हो रहा हूँ। खुश हो रहे हो? ज़्यादा ख़राब हो गई थी, बहुत ख़राब हो गई थी। बहुत निकालता ही नहीं हूँ ना, इसलिए घर पे खड़ी होकर ख़राब हो गई थी। निकलता ही नहीं है। मेरी वाली काम चलती चलो है, आओ, मेरी वाली भी काम होते हैं बेचारी पर। ये बोल रहा है छाँव में जाओ, इसको बहुत गर्मी हो रही है। गर्मी नहीं हो रही है? क्यों भाई, गर्मी क्यों हो रही है? गर्मी नहीं हो रही, आँखें नहीं खुल रही ना। अच्छा, आधा लग जाएगा। हाँ आराम से। कि गाड़ी हो रही है हमारी सर्विसिंग स्टार्ट हो चुकी है। साथ भाई ने बोला है कि सीट भी क्लीन कर दो, क्योंकि बहुत ही हालत बुरी हो चुकी थी, तो इस वजह से। मशीनें चल रही हैं यहाँ पर, मशीनों से होती है सर्विस, हाथ से नहीं होती। मशीन से प्रेशर आता है, तो प्रेशर दे इसका ईजीली हो जाती है ना। प्रेशर देख सकते हैं आप कितना है पानी में। मट्टी को मिनट में दूर कर रही है। साफ हो जाएगी। डस्टर वगैरह ये वो सब लगेगा। फाइनली गाड़ी हमारी हो रही है सर्विस। और अभी जो है कि साथ भाई गाड़ी को देख रहे हैं, और अभी जो है उधर जो है ये गाड़ी को सर्विस होना है। और बाद में कोई भी काम नहीं है, हारून भाई से मिलेंगे देखेंगे, नहीं मिलते हैं तो बस वो बाहर जो है, इसलिए आज वो हमारे साथ नहीं है। अच्छा लग रहा है भाई? जैसा लगे कैसा लगेगा? अच्छा लग रहा है। अच्छा लगेगा। रोक क्यों रहे हो?
जाऊँगा नहीं। तबीयत ठीक है ना? तो सही है, बस तो ज़्यादा बुखार है मेरे को। मम्मी से बात हुई है? मम्मी से बात नहीं होती मेरी। वो मोबाइल यूज़ ही नहीं करता, उसको टाइम ही नहीं मिलता था ना। हाँ ना, यही तो बात है, उसके पास मोबाइल नहीं है। हाँ ना, मोबाइल तो है, नहीं है, सेल कर दी क्या? सेल नहीं की, चलाता ख़राब नहीं हो गई है। खराब हो गई? हाँ, मसला हो गया है मोबाइल में। अच्छा। तो वो भी ठीक हो जाए इंशाल्लाह, उसका वो भी बनवा ले। टाइम उसको नहीं होता ना, बनवा तो ले, और उसको टाइम मिल जाए। टाइम नहीं मिलेगा ना, और कह रहे हो ना, बिजी बंदा है वो। हो जाए कि हमारी सर्विस हो रही है, अब यहीं पर खड़े हैं गाड़ी के पास। जैसे ही सर्विस हो जाएगी, लेकर तो नहीं जा सकते यार, या शापर ऊपर रखेंगे फिर ले जाएंगे। हाँ, शापा रखेंगे ऊपर। ऐसे तो गीली होगी तो हम मिनट में गीले हो जाएंगे। जाओ गाड़ी पर बैठ जाओ ना। पागल हो गया, क्यों? गीले हो जाऊंगा, गीला हो जाओ फिर क्या है। कपड़े खराब हो जाएंगे। चलिए, हमारी बाइक हो चुकी है सर्विस, और अभी जो है ये ले जाएंगे बाइक को, छापर लेंगे किसी से, के ऊपर शापा तो चढ़ेंगे। उसके पास नहीं होगी। हाँ ना, यहाँ पर मुझे नहीं लगता यहाँ पर होगी, तो शापर लेंगे, किसी से भी लेंगे। न्यू गाड़ी को ले जाएंगे, इस न्यू गाड़ी को ले जाएंगे। इसको बोल रहा हूँ बैठ जाओ, इसको बोल रहा हूँ गीली बाइक पर बैठ जाओ। नहीं नहीं, पागल हो गया। क्यों? ये आप लोग खुद कर सकते हैं। साथ हो रही है, बन जाई दवा। और जो है कि साथ ने ये तोड़ दिया है, कपड़ा लग रहा है गाड़ी को। क्यों तोड़ा? मैंने कब तोड़ा? मैंने अभी देखा है, पता नहीं किसने तोड़ा है। आपने ही तोड़ा होगा। नहीं, मैं क्यों तोड़ूंगा, पागल हो कौन गया। तोड़ेगा फिर? गली में खड़ी होती है साथ में, इसलिए शायद। छोड़ देते हो ना, बेचारी गाड़ी को छोड़ देता है, जैसे मैं छोड़ देता हूँ। सो फाइनली हो जाए तो चलेगा, बाय करते हैं। सर्विस जैसे हो चुकी है और साथ में निकालनी है गाड़ी को, अभी उतार रहा है स्टैंड से, जगह शॉपर ले ली भाई से, और अभी चलेंगे घर की तरफ चलना है। और कोई काम तो नहीं है ना? नहीं, और तो काम नहीं है। घर चलना है ना? चलो फिर, धूप लग रही है। हाँ ना, सामने ये सीट ठंडी ठंडी लगी पड़ेगी, क्योंकि अभी सर्विस लिए पहुँच कर, तो अभी आपसे जाते हैं इजाज़त। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह नेक्स्ट अपडेट के साथ मिलेंगे, नेक्स्ट व्लॉग में इंशाल्लाह मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।